सैमसंग 32 इंच के एलईडी टीवी में नो पावर की प्रॉब्लम है। मतलब इसका एसएमपीएस वोल्टेज नहीं बना रहा है। इसके मोसफेट तक वोल्टेज तो आ रहा है, पर आईसी स्विचिंग नहीं कर रहा है। आपको देखने से लगेगा कि इसकी स्विचिंग आईसी खराब है, लेकिन आउटपुट में डियोड को चेक करे वो शॉर्ट मिलेगा। 90% सैमसंग के एसएमपीएस में यही फॉल्ट होता है। इसको स्टैंड बाय मोड से बाहर निकालने के लिए 13 वोल्ट चाहिए होता है, जो कि डायोड चेंज करने के बाद आ गया है।